गुड मॉर्निंग एवरीवन, हाउ आर यू? कैसे हैं आप? छठ हो गई है, आप लोगों ने अच्छे से छठ मनाया होगा। आई होप यू ऑल सेलिब्रेटेड द ग्रेट फेस्टिवल छठ विथ ग्रेट एंथुसियाज्म। नाउ इट्स टाइम टू टर्न बैक, कम बैक to your study. So students, for class 6, we will study today the values book, your side book along with your grammar book, and the book is moral values. We will study moral values today. And from your November course, we will study lesson number 7, and that is the king and the macaw parrot. The king and the macaw parrot. Students, here is the book. It is your values book. And from this book, from November course, we will discuss, we will learn the lesson number 7, and that is The King and the Macaw Parrot. Students, good morning, Shivangi. Today we are learning the values book. So open your book at page number 48. And we will start lesson number 7 today. The King and the Macaw Parrot. So open your book quickly. And join your class on time. I am waiting, students. I am waiting for you. First of all, we will discuss the chapter number 7. That is King, the King and the Macaw Parrot. Do you know what is a macaw parrot? Have you heard about macaw parrot earlier? मकाओ पैरोट के बारे में आप लोगों ने सुना है? व्हाट इज अ मकाओ पैरोट? स्टूडेंट्स, मकाउज आर लॉन्ग टेल्ड, ऑफन कलर्ड, न्यू वर्ल्ड पैरोट। मकाउज पैरोट्स आर लॉन्ग टेल्ड, कलर्ड, न्यू वर्ल्ड पैरोट। They are popular in aviculture or as companion parrots. Although there are conservation concerns about several species in the world, so we will discuss about the story, The King and the Macaw Parrot. Students, now let us start. Once upon a time, there was a king who had gone to visit his neighboring kingdoms. एक बार एक राजा थे जो अपने पड़ोसी राज्यों में यात्रा करने के लिए निकले। He was a great animal lover. The king was, वो उनको जानवरों से बहुत प्यार था, पशु प्रेमी थे। His palace had a special garden where he had many types of beautiful animals. उनके महल में एक खास बगीचा था जिसमें कई तरह के खूबसूरत जानवर थे। Brought from all parts of the world, दुनिया के अलग अलग हिस्सों से मंगवाए गए थे जानवर और वो अपने स्पेशल गार्डन में उनको रखते थे। His friend kings of neighboring kingdoms knew about his love for animals, so they always gifted him with different types of birds and animals. Good morning, Rohit. Open your book at page number 48 of your values book. Today, we are studying lesson number 7,
द किंग एंड द मकाओ पैरोट एंड इट इज द स्टोरी ऑफ अ ग्रेट एनिमल लवर किंग. गुड मॉर्निंग फॉर ज्वाइनिंग द क्लास. नाउ ओपन योर बुक एट पेज नंबर 48. द लेसन इज द किंग एंड द मकाओ पैरोट ऑफ योर वैल्यूज बुक. सो स्टूडेंट्स कम बैक टू द पॉइंट. हिज फ्रेंड किंग of neighboring kingdoms knew about his love for animals, so they always gifted him with different types of birds and animals. उनके जो पड़ोसी राज्य के राजा थे वो उनके पशु प्रेम को जानते थे और इसलिए वो उन्हें तरह तरह के नए एनिमल्स बर्ड्स गिफ्ट करते रहते थे. So he was gifted pair of baby macaw parrots by the king of the last kingdom where he visited. और जब वो घूमते घूमते अपने अंतिम पड़ोसी राज्य में पहुंचे तो वहां के जो राजा थे उनको एक नए macaw parrots, baby macaw parrots का एक जोड़ा उनको गिफ्ट किया. No problem. If you have no book, listen to me carefully. Okay? So, upon returning to his kingdom, he called for a bird trainer and asked him to train the macaw parrots. जब वो वापस आए अपने राज्य में तो एक बहेलिया को बुलाया गया जो पक्षियों को ट्रेनिंग देता है. उसको बुलाया गया और उसको ऑर्डर दे दिया गया कि आप इस मकाओ पैरोट को ट्रेन करें, इसको सिखाएं. द किंग ऑल्सो अरेंज प्लेस इन द पैलेस गार्डन फॉर द पैरोट्स. अपने महल के बगीचे में एक खास जगह उसके लिए अरेंज किया गया. बोथ द पैरोट्स वेयर प्लेस ऑन द बेस्ट फिक ट्री ऑफ द रॉयल गार्डन. और उस राजसी उद्यान बगीचे में एक अंजीर का पेड़ था, उस पे उस दोनों मकाओ पैरोट को शरण दी गई. द किंग ऑफन लुक एट देम फ्रॉम हिज पैलेस विंडो. अपने महल के खिड़की से राजा अक्सर उस दोनों मकाओ पैरोट्स को देखते रहते थे. द किंग एज टाइम पास्ड. One day, the trainer came to the palace and informed the king that though one of the parrots was flying majestically high in the sky, the other one was not moving from its branch since the day it had arrived. जैसे जैसे समय बीतता गया, उस bird trainer ने राजा को आके एक दिन कहा कि महाराज, एक मकाओ पैरोट तो बहुत ही अद्भुत तरीके से बहुत ऊंचा उड़ता है, लेकिन एक मकाओ पैरोट जो है वो जिस चीन से आया है वो अपने डाल को जिस जगह वो बैठा है वहां से वो अपनी जगह छोड़ नहीं रहा है, उड़ता नहीं है. ओके. सो अपॉन हियरिंग दिस द किंग समन्ड द ट्रेनर फ्रॉम द नियर बाय किंगडम. उस बर्ड ट्रेनर के इस बात को सुन के राजा ने अपने नजदीकी साम्राज्य से, अपने नजदीकी किंगडम से एक दूसरे ट्रेनर को बुलवाया. दे ऑल ट्राइड देयर बेस्ट बट कुडंट मेक द पैरट फ्लाई. सभी ने प्रयास किया, अपना बेस्ट दिया सो दैट द पैरट कैन फ्लाई, बट ऑल इन वेन. सबका प्रयास व्यर्थ गया, वो पैरट नहीं उड़ पाया. He even asked his courtiers to try to find a way to make the parrot fly, but they all failed. यहां तक कि राजा ने अपने मंत्रियों से, अपने दरबारियों से भी कुछ उपाय करने को कहा कि आपके पास अगर ऐसी कोई युक्ति है जिससे यह पैरट उड़ पाए तो आप उस युक्ति को आजमाएं, but all in vain. सब व्यर्थ गया, सब फेल हो गए, किसी का तरकीब काम नहीं आया. सो स्टूडेंट्स,
द पैरट वॉज नॉट मूविंग फ्रॉम हिज ब्रांच एट ऑल। वो मकर तोता अपने शाखा से जिस पर वो बैठा था वहां से हिला तक भी नहीं। Finally, after trying everything, the king thought that maybe he needs someone who may be more familiar with natural habitat. सभी युक्तियों को करके, सभी प्रयासों को करके थक जाने के बाद राजा ने ऐसा सोचा कि हो सकता है कि मुझे कुछ ऐसे लोगों की तलाश करनी चाहिए जो प्रकृति के करीब हो, प्रकृति से उसका लगाव रहता हो, प्रकृति के बारे में, एनिमल्स के बारे में, पक्षियों के बारे में वो ज़्यादा फैमिलियर हो, ज़्यादा वो जानता हो, उसको क्यों ना बुलाया जाए। He asked his courtiers that farmers are more closer to nature, so they must be having a solution to their problem. उन्होंने अपने दरबारियों से कहा, Good morning, Aryan. Why are you late? Be on time. Today we are learning the values book and from November course we are learning lesson number 7, the king and the macaw parrot. So you are advised to join your class on time. Open your book at page number 48. We are learning the king and the macaw parrot. So students, उसने अपने दरबारियों से कहा कि आप किसान, एक किसान को बुलाएं। किसान प्रकृति के ज्यादा नजदीक होते हैं, उन्हें प्रकृति की ज्यादा समझ होती है। मे बी ही हैज द सॉल्यूशन टू आवर प्रॉब्लम्स। हो सकता है उसके पास हमारी समस्या का समाधान हो। ओके, सो ही कॉल्ड द फार्मर्स ऑफ हिज किंगडम एंड आस्क्ड देम टू सी इफ दे कैन अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम विद द पैरोट। तो इस तरह से अपने साम्राज्य के किसान को बुलाया गया राजा के आदेश पर, और उसे कहा गया कि आप देखें इस तोते की क्या कठिनाई है, उसको समझने की कोशिश करें, समझने का यत्न करें। He also announced a reward for the farmer who can make the other parrot fly. और राजा ने इनाम की भी घोषणा कर दी कि आप अगर इस तोते को उड़ा पाए तो आपको इनाम भी दिया जाएगा। द नेक्स्ट मॉर्निंग द किंग वाज थ्रिल्ड टू सी द पैरट फ्लाइंग हाई अबव द पैलेस गार्डन्स। अगली सुबह जब राजा ने देखा कि वह तोता तो महल के बगीचे से ऊंचा उड़ रहा है, यह देखकर वो बहुत ही आश्चर्यचकित हो गए, सन रह गए कि ये कैसे हुआ, हाउ कुड इट हैपन, कैसे हो पाया। ही आस्क्ड हिज सर्वेंट टू कॉल द फार्मर हु डिड द मैजिक। अपने नौकरों को उन्होंने कहा कि जाइए और उस किसान को बुला के लाइए जिसने यह जादू किया है। द सर्वेंट क्विकली वेंट एंड लोकेटेड द फार्मर। वो तेजी से गया उस किसान को पहचान के और जिसने उस तोते को उड़ाया था उसको जिसका नाम शंभू था। ही वॉज शंभू हु वॉज वेल नोन फॉर हिज क्लेवरनेस इन द विलेज। गांव में उसके चतुराई के बहुत ही किस्से प्रसिद्ध थे, सब लोग उसकी चतुराई के दाद देते थे, इसके लिए वो प्रसिद्ध था। ही केम एंड स्टूड बिफोर द किंग। उसको बुलाया गया, राजा के सामने प्रस्तुत हुआ, वो खड़ा हुआ। द किंग आस्क्ड हिम, राजा उससे पूछते हैं, हाउ डिड यू मेक द पैरट फ्लाई, तुमने तोता को कैसे उड़ाया। विथ हिज हैंड्स फोल्डेड इन रिस्पेक्ट, और वो हाथ जोड़े राजा के आदर में खड़ा था, और उसी स्थिति में उसने कहा, इट वॉज वेरी इजी, यह तो बहुत आसान था महाराज। आई सिंपली कट द ब्रांच वेयर द बर्ड वॉज सीटिंग। मैंने जहाँ वो तोता, जहाँ वो चिड़िया बैठा था उस ब्रांच को केवल काट दिया। ही कंटिन्यूड योर मेजेस्टी,
वी आर ऑल ब्लेस विद अ लॉट ऑफ एनर्जी। और आगे वो बताता है कि महाराज हम लोगों के पास बहुत सारी एनर्जी है, हमें ईश्वर ने कई एनर्जी दी है, कई ऊर्जा दी है, एंड कैपेबिलिटीज योग्यता दी है टू बी सक्सेसफुल, सफल होने के लिए। एंड एट द सेम टाइम वी ऑल्सो हैव द टेंडेंसी टू एडजस्ट एंड टू कॉम्प्रोमाइज टू द प्रेजेंट सिचुएशन। और उसी समय एक स्थिति ऐसी भी आती है कि हम जहाँ हैं, जिस स्थिति में हैं, उसी से हम कंप्रोमाइज कर लेते हैं, समझौता कर लेते हैं, आगे बढ़ने की नहीं सोचते हैं। जैसे हैं वैसे ही ठीक हैं, चलो इसी में हम खुश हैं, आगे क्या सोचना है, इसी तरह से चलता रहे, ऐसा सोच लेते हैं, विच इज गुड। बट मेनी अ टाइम्स वो सही भी है, लेकिन कई समय क्या होता है, इन डूइंग दैट एडजस्टमेंट, ऐसा करते करते वी एक्सेप्ट आवर सिचुएशन एज इट इज, हम लोग जिस स्थिति में है उसी को अपना लेते हैं, उसको चेंज करने की नहीं सोचते, थिंकिंग इट टू बी आवर फेट, और उसको अपना भाग्य मान लेते हैं कि हमारे भाग्य में यही लिखा है, यही होना है, भाग्य को कौन बदल सकता है, कोशिश नहीं करते, भाग्य भरोसे ही रह जाते हैं। We don't try. That becomes our comfort zone. जो हमारा comfort zone बन जाता है, आराम की जो स्थिति है, आरामदायक जो क्षेत्र है, वह रह जाता है। We stick to it. हम लोग उसे चिपक जाते हैं, just like the other parrot that made the branch of that fig tree in the royal garden. जैसे वो दूसरा जो तोता था वो उस ब्रांच से चिपक गया था कि नहीं हम यहाँ हैं, आराम से बैठे हुए हैं, खाना मिल रहा है, पेड़ है रहने के लिए, ये डाल है बसेरा करने के लिए, अब मुझे उड़ने की क्या जरूरत है, ऐसा उस तोते ने भी सोचा और वो अपने कंफर्ट जोन में ही रहना पसंद किया था। एंड स्टॉप टू फ्लाई अनलाइक द फर्स्ट पैरोट, पहले पैरोट की तरह वो उड़ना पसंद नहीं किया। Who kept his practice of flying high in the sky. So when I cut the branch of that fig tree, so जब मैंने उस शाखा को काटा जिस पर तोता बैठा था, it lost its comfort zone. वो अपने जो आराम की स्थिति थी, सुखद स्थिति थी, वो तो उसका उजर गया, उसको खो दिया उसने, and start to fly. और डर से उड़ने लगा, अरे अब तो ये ब्रांच गया, अगर मैं नहीं उड़ता हूं तो मैं तो गिर जाऊंगा। द किंग वॉज इम्प्रेस विद द इंटेलेक्ट ऑफ द फार्मर एंड सेड, शंभु सो फार एज आई हैड हर्ड ऑफ योर इंटेलिजेंस टुडे आई इवन सॉ इट। उस किसान शंभु के बाद से राजा बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारी बुद्धिमत्ता से बहुत प्रसन्न हूं, मैंने अभी तक तुम्हारी चतुराई के बारे में जो सुन रखा था आज मैंने उसे प्रत्यक्ष देखा भी। यू आर रियली अ ब्लेस्ड मैन, तुम एक ब्लेस्ड मैन हो, तुम्हें ईश्वर ने ऐसी योग्यता प्रदान की है। कैरी ऑन विथ योर गुड वर्क थ्रू योर ब्लेसिंग्स ऑफ इंटेलिजेंस, अपनी अच्छी बुद्धि के बल पर अच्छे काम को करना जारी रखो, तुम बहुत आगे जाओगे। द किंग देन रिवार्डेड शंभु एम्प्टली, और फिर राजा ने शंभु को उपयुक्त इनाम भी दिया। वी आर ऑल गिफ्टेड विथ एनर्जी टू फाइंड सक्सेस इन आवर लाइफ, अपनी जीवन में सफल होने के लिए हम सभी के पास एनर्जी है, ईश्वर ने हम सबको एनर्जी दी है, योग्यता दी है। बट फेल टू गैदर करेज विच इज रिक्वायर्ड टू रीच हाइट्स ऑफ सक्सेस, लेकिन सफलता के शिखर पर पहुंचने का साहस हम नहीं जुटा पाते, हम ऐसा कुछ साहसिक कार्य करना नहीं चाहते, हिम्मत नहीं जुटा पाते, साहस नहीं दिखा पाते, एंड एंड अप क्लिंगिंग टू द थिंग्स दैट आर फेमिलियर टू अस, और हमारे मन मुताबिक जो चीजें हमारे चारों तरफ होती है उसी से हम क्लिंग कर जाते हैं, चिपक जाते हैं, उसी में एडजस्ट करना पसंद कर जाते हैं। We have all heard it. Get out of your comfort zone. हम लोगों ने ये सुन रखा है
अपनी आराम की स्थिति से निकलो, पुश योर लिमिट्स, अपनी जो तुमने अपने चारों तरफ जो सीमित क्षेत्र बना रखा है, लिमिटेशन बना रखा, उसको तोड़ो, उसके बियॉन्ड जाओ, गो बियॉन्ड योर लिमिटेशन, इट विल बी गुड फॉर यू, ये आपके लिए अच्छा होगा. व्हाइल मोस्ट ऑफ अस नॉड ब्लैंकली इन एग्रीमेंट, द क्वेश्चन इज हाउ मेनी ऑफ अस रियली गो आउट देयर एंड इम्प्लीमेंट इट. हम लोग अपना सर तो हिला देते हैं, हाँ ठीक है ऐसा करना चाहिए, लेकिन क्वेश्चन ये है कि सच्चाई में हम लोग कितने हैं जो इस बैरियर को तोड़कर अपने चारों तरफ में जो हम लोगों ने एक घेरा बना रखा है कि हम लोग इतना ही कर सकते हैं, इससे ज़्यादा हम लोगों की क्षमता नहीं है, इसको तोड़ के हम ऐसे कितने हैं जो आगे जा सकते हैं, हम में से कितने आगे जाते हैं, ये क्वेश्चन है, दैट इज द क्वेश्चन. So we all have to break the limitation that we made around ourselves and go beyond, beyond and beyond with our energy, with our positive thinking to reach the top of the success. Now, the world is getting increasingly competitive where only the fittest can survive. और ये दुनिया जो है, ये संसार जो है, ये टफ से टफ होते जा रहा है, यहाँ प्रतियोगिताएं बढ़ती जा रही हैं, एक दूसरे से आगे निकलने की होर बढ़ती जा रही हैं, और इसमें जो योग्यतम होगा, सर्वश्रेष्ठ होगा, वही सर्वाइव कर सकता है, ओनली फिटेस्ट कैन सर्वाइव. सो स्टेप आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन, आप अपनी सुखद स्थिति जिसको आपने मान रखा है, आराम की स्थिति को मान रखा है कि चलो भाई आराम करते हैं, यही हमारा जीवन है, इसमें हम ऐसो आराम से हैं, आगे हमें कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, उससे आपको बाहर निकलना होगा और बाहर कुछ अलग सोचना होगा. डू समथिंग न्यू, डू समथिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, टेक रिस्क, आपको रिस्क लेना होगा, चांसेस लेने होंगे, एंड एम्ब्रेस सर्टेनिटी विथ ओपन आर्म्स, और खुले बाहों से अनिश्चितताओं को गले लगाना होगा. यू विल बी ग्लैड यू डिड इट. और जब आप ऐसा कर पाएंगे, आप अपने हिम्मत, आप अपने साहस, आप अपने एनर्जी, आप अपने ऊपर बनाए हुए विश्वास को बनाए रख पाएंगे, तो आप सक्सेस हो पाएंगे और आपको बहुत खुशी मिलेगी. यू विल बी ग्लैड. Taking controlled risk and doing things you normally would not be a brilliant way to test uncertainty. Taking controlled risk. और एक controlled risk लेके, नहीं हम लोग ज़्यादा risk नहीं ले सकते, ऐसा risk लें जिसमें खतरा नहीं हो, बचे भी, तो इस तरह के normal step लेके आप जो है वो बहुत ही brilliant way से आप success को नहीं प्राप्त कर सकते. आप अनिश्चितताओं को तोड़ के आगे नहीं बढ़ सकते, उसका टेस्ट आपको नहीं मिल सकता है. By learning to step out of your comfort zones, आप अपने सुखद स्थिति से निकलने की जो सीख है उसको सीखते हुए, we are better prepared to catch the sudden or uncertainties our life throws at us, है ना, at us. We are better by learning to step out of our comfort zones. We are better prepared to catch the sudden uncertainties our life throws at us. हम लोग इस comfort zone से जब निकलेंगे तो इससे बेहतर तरीके से हम लोग, कहते हैं ना, तप के निकलना, तप के कुंदन बनना, है ना, तो एकदम तप के मजा हुआ योद्धा बन के निकलना, तो वो क्या होता है, किसी भी काम को बहुत fantastic way से कर पाता है. तो हम ये समझ पाएंगे कि ये अनसर्टेनिटी जो है हमारी लाइफ की, वो अचानक से आने वाले किसी प्रॉब्लम्स को हम डील कर पाएंगे, और हम इस अनसर्टेनिटी को, अनिश्चितताओं को, या किसी अचानक से आने वाले आशंकाओं को हम अपने लाइफ से थ्रो आउट कर पाएंगे, हम लोग फेंक पाएंगे उसे, और हम तब सक्सेस को अचीव कर पाएंगे. सो वेक अप and come out from your comfort zones and take risk with great energy and believe
बी कॉन्फिडेंट वी डिटरमिंड एंड आफ्टर डूइंग दिस श्योरली यू विल गेट द सक्सेस नो वन कैन स्टॉप यू टू रीच द टॉप ऑफ द सक्सेस सो स्टूडेंट्स दिस इज द मोरल ऑफ दिस लेसन नंबर 7 दैट इज किंग एंड द मकाओ पैरोट So, in this fashion, we have completed this lesson. Now, the question answers of this question will be sent through PDF of your app. Okay, till then, thank you. But you are advised to join your class on time. Tomorrow, we will study the next grammar lessons of your November course. Grammar lessons. Tomorrow you have to come with your grammar books and we will study the next lessons of November course and most probably it will be voice. So tell your friends, your colleagues to join the class on time also. So collect your friends also and join your class on time. Till then, thank you. Have a nice day. Goodbye.